जब तुम कार को अचानक ब्रेक मारते हो और ग्ररर आवाज आती है तो लगता है ब्रेक टूट गया। असल में यह कोई समस्या नहीं है, यह तुम्हारी कार तुम्हें बचा रही होती है। इसे एबीएस यानी एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम कहते हैं। हार्ड ब्रेक लगाने पर पहिए लॉक हो जाते हैं और कार स्किड करने लगती है। ऐसे हिडन कार फैक्ट्स चाहिए अनफोल्ड लैब्स को फॉलो कर लो, रोज मिलेंगे। एबीएस पहियों को तेजी से छोड़ता और पकड़ता है, 1 सेकंड में लगभग 10 से 15 बार, और वही वाइब्रेशन और ग्राइंडिंग जैसी आवाज तुम महसूस करते हो। इसका मतलब यह डैमेज नहीं है, सिस्टम तुम्हें कंट्रोल में रख रहा है। अगली बार ब्रेक मारो, ध्यान से महसूस करना।